अस्सलामुअलैकुम। महकमे मौसमियात पाकिस्तान ने आज आने वाले सिलसिले की हतमी पेशगोई जारी कर दी है, जिसके मुताबिक पंजाब के मुख्तलिफ शुमाली और खित्ता पोठवार के साथ साथ कुछ वस्ती इलाकों में बादलों की तश्कील के इम्कानात मौजूद हैं और बारिश भी रिकॉर्ड की जाएगी। तेज़ हवाएं चलने और बारिश के बाद इन इलाकों में सर्दी की शिद्दत में इजाफे के इम्कानात भी ज़ाहिर किए गए हैं, जिस बारे आगे चलकर तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले हम स्मॉग की कैफियत पर नज़र डाल लेते हैं। अगर हम सुबह के वक्त की सूरत हाल को देखें तो सुबह के वक्त जो पंजाब के इलाके थे, जिसमें गुजरांवाला के इलाके शामिल हैं, इस यहाँ पर जो है वो इंडेक्स था वो 686 रिकॉर्ड हो रहा था, जबकि फैसलाबाद में 406, लाहौर 406, इसके अलावा हुंडाल और मुल्तान सियालकोट के इलाके भी स्मॉग की लपेट में थे। लेकिन जो आखिरी इतलात मिली हैं, जिसमें जिस वक्त हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे थे उस वक्त जो है वो स्मॉग की कैफियत में काफ़ी हद तक जो है वो कमी देखने को मिल रही थी। अगर हम गुजरांवाला की बात करें तो 233 तक जो इसका इंडेक्स था वो गिर चुका था, जबकि मुल्तान में भी 233, लाहौर 229, इसके साथ साथ फैसलाबाद में 179 था, क्योंकि यहाँ पर कुछ हवाएं तेज़ थीं, जिसकी वजह से यहाँ पर जो है वो स्मॉग की कैफियत में काफ़ी हद तक कमी देखने को मिली है। लेकिन एक सर्कुलेशन जो है वो पंजाब के वस्ती इलाकों पर तश्कील पाने जा रही है, जिसकी वजह से हवाएं जो है वो मशरक़ से घूम कर आएंगी, तो यहाँ पर जो है वो स्मॉग की कैफियत में अगले 24 घंटों के दौरान आपको इजाफा देखने को मिल सकता है। लेकिन कल रात से जैसे ही हवाएं तब्दील होंगी तो 5 नवंबर को इंशाअल्लाह स्मॉग की शिद्दत में काफ़ी हद तक कमी देखने को मिलेगी। अगर हम यहाँ पर सैटेलाइट तस्वीर पर नज़र डालें तो पंजाब के बेशतर मकामात पर मतला साफ दिखाई दे रहा है, किसी भी खातिर खा मौसमी हलचल की तवक्को यहाँ पर नहीं है। यहाँ पर आज दिन के दौरान कुछ जनूब मगरब की हवाएं यहाँ पर चलती रही हैं। ये हवाएं जो है वो ज़्यादातर भारत के इलाकों की तरफ जा रही थी, जिसकी वजह से इन इलाकों में जो है वो स्मॉग की शिद्दत भारत के इलाकों में बढ़ी हुई थी। अब आने वाले 24 घंटों के दौरान जो सर्कुलेशन है वो तश्कील पाएगी जो है पंजाब के वस्ती इलाके जाते हैं यहाँ पर, तो यहाँ से जो हवाएं आएंगी वो मशरक़ शुमाल मशरक़ से आएंगी, जिसकी वजह से इन इलाकों में स्मॉग की शिद्दत बढ़ने के इम्कानात मौजूद रहेंगे रात और सुबह के औकात में। लेकिन दिन में जैसे ही यहाँ पर हवाएं जो है वो तेज़ होंगी तो फिर स्मॉग की शिद्दत में कमी देखने को मिलेगी और 5 नवंबर को यहाँ पर जो हवाएं होंगी वो ज़्यादातर मगरब शुमाल मगरब की रहेंगी, जिसकी वजह से यहाँ पर स्मॉग की शिद्दत में काफ़ी हद तक कमी आएगी और यहाँ पर सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा देखने को मिलेगा। कुछ मकामात पर 5 नवंबर को यहाँ पर 15 से 25 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से तेज़ हवाएं चल सकती हैं और झोंके जो है वो 30 से 35 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार तक भी रह सकते हैं। अगर हम यहाँ पर आने वाले सिलसिले से बारिश की बात करें तो महकमे मौसमियात पाकिस्तान के मुताबिक वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद, मरी, रावलपिंडी, कलर कहार, कलर सैदा, कहोटा, बारागो, अटक, हज़रो हसन, अब्दाल, इसके अलावा तल्ला गंग, चकवाल, खुशाब, सरगोधा, जैलम, गुजरात, सियालकोट, नारोवाल, लाहौर, शेखुपुरा, गुजरांवाला, वज़ीराबाद, मंडी बहाउद्दीन, हाफिज़ाबाद के इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में बादल बनने बारिश की पेशगोई की गई है और कुछ मकामात पर यहाँ पर यालाबारी भी मुमकिन है। अगर हम बात करें यहाँ पर बाकी इलाकों की, जिसमें मियांवाली, भक्खर, इसके अलावा चिन्योट, ननकाना साहब, कसूर के इलाके शामिल हैं, यहाँ पर भी मुमकिन है कि कुछ बादल छाएँ जो इक्का दुक्का मकामात पर बारिश का सबब बन जाएँ। वैसे जो ज़्यादा इम्कानात होंगे वो यहाँ पर जो कश्मीर से जुड़े अज़ला हैं, इन अज़ला में ज़्यादा रहेंगे, जिसमें नारोवाल, सियालकोट, गुजरात के इलाके शामिल हैं, इसके अलावा जैलम, इसके अलावा मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद के इलाके शामिल हैं, अटक। इन इलाकों में बारिश का इम्कान कुछ बेहतर रहेगा। बाकी इलाकों में कहीं कहीं बादल बनकर बारिश का सबब बन सकते हैं। कोई सुलेमान पर भी डेवलपमेंट के इम्कानात मौजूद हैं। अगर यहाँ पर डेवलपमेंट होती है तो फिर मुमकिन है कि लिया, तोसा और डेरा गाजी खान के कुछ मगरबी इलाकों के साथ साथ भक्खर के कुछ इलाकों में भी यहाँ पर बारिश देखने को मिल जाए। इसके इम्कानात तो काफ़ी कम रहेंगे, लेकिन फिर भी यहाँ पर ये इम्कानात मौजूद हैं कि अगर कोई डेवलपमेंट होती है तो इन इलाकों में बारिश का सबब बन सकती है। बाकी यहाँ पर किसी भी खातिर खा बारिश का इम्कान नहीं है। इन इलाकों में मौसम खुश्क ही बना रहेगा। महकमे मौसमियात पाकिस्तान के मुताबिक भी जो वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद के इलाके हैं, इसके अलावा रावलपिंडी, मरी, अटक, चकवाल, तल्लागंग, जैलम, जो है गुजरांवाला, खुशाब, सियालकोट, नारोवाल, लाहौर, इन इलाकों में जो है वो बारिश की पेशगोई की गई और चंद मकामात पर यालाबारी भी मतवक्के है। इससे असरात क्या पड़ेंगे? बारिश के दौरान दिन के दर्जा हरारत में कमी होगी, जबकि रात के दर्जा हरारत में इस सिलसिला के बाद नुमाया कमी आएगी। इसके साथ साथ जो बारिशों के सिलसिले के दौरान स्मॉग और धुंध की जो सूरत हाल है उस
में भी जो है वो कमी के इम्कानात मौजूद हैं, जबकि बारिश के बाद ये दोबारा बढ़ने का इम्कान भी यहाँ पर ज़ाहिर किया गया है। तो किसान हजरात मौसमी पेशगोई को मद्देनज़र रखते हुए मामलात तरतीब दें।